रुक जाना नहीं तू कभी हार के, कांटों पे चल के मिलेंगे साए बहार के। ओ राही ओ राही ओ राही ओ राही। अब आप लोग सोच रहे होंगे मैं ये गाना क्यों गा रही हूँ, क्योंकि मैं आज बहुत खुश हूँ, क्योंकि होली के दिन सुबह सुबह मुझे एक बहुत ही अमेजिंग सी ईमेल आई, जो अब मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। बट उस ईमेल से पहले मैं थोड़ा कुछ बताना चाहती हूँ। विजया हेगड़े एक मेरे सब्सक्राइबर हैं, जिन्होंने मास्टर क्लास भी ज्वाइन किया था और अल्ट्रा माइंड वर्कशॉप भी ज्वाइन किया था। मास्टर क्लास के थोड़े दिनों बाद उनका एक छोटा सा एक्सीडेंट हुआ था, जिसमें उन्हें कुछ नहीं हुआ, बट वो घबरा गए थे एक्सीडेंट से। तो उन्होंने ईमेल किया था कि हाय रेवती, आपके मास्टर क्लास अटेंड की थी और मैं एक्सरसाइज और मेडिटेशन भी कर रहा हूँ, बट मेरा छोटा सा एक्सीडेंट हुआ है। एंड बिफोर दैट एक्सीडेंट आई एम थिंकिंग अबाउट एक्सीडेंट। तो एक्सीडेंट से पहले वो एक्सीडेंट सोच रहे थे और फिर उनका एक्सीडेंट हो गया। तो फिर मैंने उन्हें गाइडेंस दी कि आप अच्छा सोचिए और घबराइए नहीं। जब किसी पॉजिटिविटी की तरफ बढ़ते हैं तो थोड़ी बहुत ग्लिच आती है, और मैं उनकी तारीफ करूंगी कि वो घबराए नहीं, वो रुके नहीं, वो चलते रहे। और आज एक अमेजिंग सी सक्सेस स्टोरी शेयर की है। सिर्फ 4 दिन बाद मेरा अल्ट्रा माइंड वर्कशॉप हुआ था संडे को। आज होली के दिन उनका सक्सेस स्टोरी आया है, जिसको 2 दिन से एंजॉय कर रहे हैं, और मैं आज आप लोगों के साथ वो शेयर करने वाली हूँ। मैं यहाँ पे भी स्क्रीनशॉट डालूंगी, क्योंकि वो इंग्लिश में लिखा है तो मैं हिंदी में भी साथ में साथ पढ़ती जाऊंगी। हाय रेवती, थैंक यू। मैं विजय हेगड़े बैंगलोर से, और यहाँ मेरी सक्सेस स्टोरी है। मैं हिंदी में पढ़ रही हूँ क्योंकि इंग्लिश वाले तो पढ़ ही सकते हैं स्क्रीनशॉट। मैंने आपके दोनों क्लास ज्वाइन किए थे और रेगुलरली चक्रा प्रैक्टिस कर रहा था, और पिछले 4 दिन से आपके अल्ट्रा माइंड वर्कशॉप में दी गई सेंटरिंग और हीलिंग एक्सरसाइजेस कर रहा था। बिफोर दैट, उससे पहले मैं 32 साल का हूँ, और बचपन से मैं एक ब्रीदिंग प्रॉब्लम से सफ़र कर रहा हूँ। मैंने बहुत सारे मेडिकेशन लिए, प्राणायाम भी किया, बट कभी ये ठीक नहीं हुआ। पिछले 15 साल से मैं इनहेलर रेगुलरली दिन में 2 बार यूज़ कर रहा हूँ, जो कंपल्सरी है। लास्ट 1 साल से मेरे इनहेलर की कम हो गया यूज़ करना। एक बार यूज करता था मैं, क्योंकि मैंने अपनी लाइफस्टाइल में चेंजेस किए, पॉजिटिव थॉट्स लाने शुरू किए, बट स्टिल इनहेलर की यूज़ बंद नहीं हुई। मैं 1 बार यूज़ करता ही था। मुझे आप अंजना मैम के थ्रू कांटेक्ट में हुआ। बिग थैंक यू टू अंजना मैम ऑल्सो। मुझे अपना लाइफस्टाइल चेंज करना था, क्योंकि मुझे ज़्यादा दिन तक इनहेलर नहीं लेना था पूरी ज़िंदगी भर। आफ्टर दैट आई हैव जॉइंड योर मास्टर क्लास। मैंने आपका मास्टर क्लास ज्वाइन किया और डेली प्रैक्टिस किया चक्रा, मेडिटेशन, ग्रैटिट्यूड वॉक और एवरीथिंग। मेडिटेशन एंड ग्रैटिट्यूड वॉक पहले से भी करती थी। देन आफ्टर दैट आई जॉइंड अल्ट्रा माइंड क्लासेस, एंड उसको भी मैं प्रैक्टिस करना शुरू कर दी। अब मुझे ये डाउट है, ये विजया क्या जेंडर क्या है, लड़का है लड़की, आई डोंट नो। तो प्लीज़ माफ़ कीजिएगा अगर मैं करता था या करती थी कर रही हूँ, बिकॉज आई एम नॉट श्योर वेदर यू आर अ गाय और अ गर्ल। ओके, एंड अब Now from 2 days I am not using inhaler। जो 15 साल से inhaler यूज कर रहे थे, वो उनका inhaler यूज 2 दिन से बंद है। थैंक यू सो मच रेवती। पहले भी मैं बहुत बार ट्राई कर चुकी हूँ इनहेलर बंद करने की, बट वो ड्रग्स के एडिक्शन के जैसा था, वो छूटता नहीं था। Now I have overcome that addiction. My lungs are healthy, और मैं बहुत naturally breathe कर पा रही हूँ। Wow, it's amazing. Thank you. Wow, finally I did it. Thank you, thank you. अब आप देखिए इनकी खुशी का ठिकाना। विजय, आपको मैं बताना चाहूँगी, अभी आपका इनहेलर यूज़ बंद हुआ है। कई बार बॉडी होती है वो भूल जाती है। कई बार आपने जो ये
बहुत बड़ी अचीवमेंट की है, उसके लिए तो फर्स्ट ऑफ ऑल बहुत बड़ा कॉन्ग्रेचुलेशन। आपने मतलब मुझे बता नहीं सकती कितनी अच्छी खुशी दी। मैं आँख खोली और कल से मैं बस स्माइल ही कर रही हूँ, क्योंकि आपने जो अचीव किया है ना, वो कोई पैसा नहीं तौल सकता है। क्योंकि आपके पास दुनिया की हर चीज़ हो, बट आप सांस ही नहीं ले पा रहे हैं, तो क्या एंजॉय कीजिएगा उस चीज़ को। तो जो लाइफ फोर्स का मैनिफेस्टेशन आपने किया है वो काबिले तारीफ है। तो बहुत बड़ी अचीवमेंट है ये, और मैं बहुत खुश हूँ आपके लिए। कभी कभी ऐसा होगा, आप अल्ट्रा माइंड की चालू रखिएगा, आप चक्रा करते रहिएगा। कभी कभी ऐसा होगा कि आपकी बॉडी कभी भूल जाएगी जैसा उसको बताया गया है, तो घबराना नहीं है। उस वक्त फिर से अल्फा में जाके बॉडी को याद दिलाइए, ऐसा नहीं ऐसा फील करना है, और देखिए बॉडी वापस से याद कर लेती है। तो बहुत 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 खुश हूँ, क्योंकि अल्ट्रा माइंड की सक्सेस स्टोरी तो अल्ट्रा माइंड वर्कशॉप में ही मिलनी शुरू हो गई थी। जब मैं वर्कशॉप के दौरान अल्फा स्टेट में जाना बता रही थी, तो मैं नाम नहीं लूँगी, उन लेडी ने उसी वक्त ट्राई किया। वो भी मेरे मास्टर क्लास ज्वाइन की थी, चक्रा कर रही थी। उनकी 9 महीने से पीरियड्स बंद थी, उनकी यूट्रस में श्रिंकेज आ गया था, और वो परेशान थी उस कारण से। और अल्ट्रा माइंड वर्कशॉप के दौरान ही वो अल्फा में जाने की कोशिश की और विजुअलाइज की, और तभी के तभी 9 महीने बाद उनका पीरियड्स आ गया। तो वर्कशॉप का तो सक्सेस मुझे वही मिलना शुरू हो गया था। बट विजय ये बहुत अमेजिंग जर्नी शेयर की है मेरे साथ। ये है स्क्रीनशॉट जो आप लोगों को दिखाई हूँ मैं पहले भी, और अमेजिंग सक्सेस स्टोरी है। तो मैं सारे मास्टर क्लास के स्टूडेंट और जिन लोगों ने अल्ट्रा माइंड ज्वाइन किया उनसे कहना चाहती हूँ, घबराना नहीं है, करते रहिए, आपकी भी मंजिल आने वाली है। किसी की गाड़ी थोड़ी पहले खराब होती है, किसी की थोड़ी नज़दीक में खराब होती है, बस वो जर्नी करिए, पहुंचाएगा आपको मंजिल तक। तो बस जो सिखाया है प्रैक्टिस कीजिए, और जो आने वाले हैं हम मेरे मास्टर क्लास और अल्ट्रा वर्कशॉप में, खुश हो जाइए, क्योंकि ये वर्क करता है, और ये रहा प्रमाण। चलिए अब मैं मिलती हूँ आप लोगों से लाइव में 4 बजे। बाय बाय।